पृथ्वी के वातावरण के बाहर के हिस्से को सामान्यतः अंतरिक्ष कहा जाता है। ये आमतौर पर धरती की सतह से 100 किमी ऊपर की ऊंचाई के बाद का क्षेत्रफल होता है। अतः कहा जा सकता है कि अंतरिक्ष पृथ्वी की सतह से करीब 100 किलोमीटर दूरी पर है। ग्रहों के पास अपनी गुरुत्वाकर्षण होती है, जिस कारण का वायुमंडल को थामे रहता है, जबकि अंतरिक्ष में ऐसा कुछ भी नहीं है। अंतरिक्ष में कोई आवाज नहीं आती क्योंकि ध्वनि को फैलने के लिए कोई माध्यम चाहिए। अंतरिक्ष में शून्यवास होता है, इसलिए कोई आवाज नहीं आती। मार्क रॉबिन्स का कहना है कि चंद्रमा पर मौजूद अंतरिक्ष यात्रियों के पैर के निशान हैं। वो लाखों सालों तक वैसे ही रहेंगे क्योंकि चांद पर वायुमंडल है ही नहीं। प्लूटो हमारी पृथ्वी से इतनी दूर है कि अगर हम हवाई जहाज में बैठकर प्लूटो की तरफ जाते हैं तो आज की टेक्नोलॉजी के हिसाब से हमें वहां पहुंचने में 800 साल लग जाएंगे। बृहस्पति हमारे सौरमंडल का सबसे गर्म ग्रह है, जिसका तापमान 450 सेल्सियस तक हो सकता है और इसे अपना एक चक्कर पूरा करने में पृथ्वी के 343 दिन लग जाते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करना। जय हिंद।